त्रिपाठी ये जान ले पूरे उत्तर प्रदेश भर में हमसे अच्छा बिल्डिंग वाला केहू मिले ना। आंख बंद कई के बिल्डिंग भैया ठीक दरवाजा बनवा कर रहन। हाँ तो कहा मुड़ोब चढ़ाता है बन ये दरवाजा 120 रुपए किलो बने। 20 रुपए में तो मनोहर बनावा थे। कहाँ बनाता 20 रुपए किलो लेके चल। हाँ चला चल चला यार सही से चलवा। हाँ सही से चल चल। मजाक करत रहे 115 में लगा ले। चल 115 में तगड़ी बिल्डिंग मार दे। ये बिल्डिंग मशीन जल्दी सही करावा। करे बिल्डिंग वाले कल से ते बिल्डिंग मार के मेरे खटे तब से मेरे झाड़े ना होती है भूत तो ना कह दे देते। पीछे मुड़ा थोड़ा। ओहो बिल्डिंग गलत जगह मार दी। हरामखोर साले कुत्ता। भाई इनके खिया दरवाजा नवे बनवाई नहीं गलत जगह टाका मार दी हमारा।